कि इनकी कहानियां ऐसी हैं कि जानने लायक हैं। शांति घोष, सुनीति चौधरी, ये 15-15 साल की लड़कियां थीं और 15 की उम्र में इन्होंने अंग्रेजों पर सीधे गोली चला दी। कनकलता बरुआ मृत्यु वाहिनी की सदस्य थीं और 17 की उम्र में प्रदर्शन कर रही भीड़ का नेतृत्व कर रही थी, हाथ में तिरंगा लेकर के। चेतावनी के बावजूद निकली, सामने से गोली खाई और सड़क पर ही वीर गति को प्राप्त हो गई। और ये वो उम्र है जब आज की टीनेज लड़कियां ऐसा व्यवहार कर रही होती हैं जैसे अभी छोटी सी नन्ही सी डॉल हो, गुड़िया हो। इनकी संगति तो नहीं ही कर रहा है आज का युवा वर्ग, और जबकि इनकी कहानियां ऐसी हैं कि जानने लायक हैं। एक बार आप इनकी कहानियों के साथ हो लो तो उसके बाद दुनिया भर की जो बेहुदा दो कौड़ी की खुराफाती कहानियां हैं वो आपके दिमाग से तुरंत उतर भी जाएंगी।